तो देख रहे हैं गाइस, ब्लैक पेंसिल तो बच गई हैं, पर ये कुछ टूट भी गई हैं। और लाइट जला ली मैंने ताकि आप लोगों को दिख सके। चूरमा देख सकते हो कितना टूट चुका है। मतलब ब्लैक का तो बच गया, लेकिन ये आप देख सकते हो बाकी रेड चूरमा हो गई है। ये देखिए, ये रहा इसका चूरमा। पास से दिखाओ, पास से। ये देखिए, ये है डिफरेंट। देखिए ये थोड़ी थिन में है, ये थोड़ी मोटी में है। तो ये रही पेंसिल्स, और ये बॉक्स मैंने पहले खोल लिया था। हालांकि अभी इसमें वाइट पेंसिल्स का ये है, ये भी टूटी ही निकलेंगी ऑफ कोर्स, लेकिन मैं इसमें खोलना नहीं चाहती हूँ। तो गाइस आप ऐसे देख लीजिए, सब मिक्स हो जाएंगे तो मैं इसको बाद में खोलूँगी। दूसरा डिब्बा मैंने खोला है, तो इसमें है किटकैट। चलिए देख लीजिए, किटकैट मैंने 1 kg मंगाई थी। तो थैंक गॉड किटकैट मेरी सभी की सब बढ़िया आई हैं, टूटी नहीं है। और 1 kg है कि नहीं पता नहीं। ये है हमारी किटकैट और ये हमारे ग्रुप्स। तो इसको मैं ऐसे ही फाड़ लेती हूँ, क्योंकि अगर देर हो रही है वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। लाइट ऑन करो। लेकिन मुझे बार जो मिले हैं वो मुझे थोड़े कम लग रहे हैं बार। अच्छा, इसमें भी हैं 2 बार। ये देखिएगा, ये 2 वाइट बार इसमें निकले हैं, और ये टूट चुका है। ग्रुप्स टूट चुकी हैं, आप देख सकते हो। ये हो चुके हैं चकनाचूर, और ये 2 बार हैं। तो ये भी 2 बार है। मैं सोच रही थी बार कम क्यों है। ये ग्रुप्स हैं। तो देख सकते हैं आप क्या बचा है और क्या बिगड़ चुका है। ये बार सच्ची हैं, लेकिन उसमें जो निकली थी थोड़ी टूट चुकी थी। तो गाइस ये मेरा पेंसिल्स ब्लैक, रेड एंड वाइट में बार, ग्रुप्स एंड किटकैट। एंड ये वाइट मेरा फेवरेट है, इसलिए गाइस मैं वाइट ज़्यादा मंगाती हूँ। बाकी ये ट्रायंगल में ब्लैक एंड रेड इसमें है, और ये रेड क्यूब। वाइट नहीं मंगाया मैंने इस बार, क्योंकि वाइट मेरे पास क्यूब हो गए थे काफ़ी। तो मैंने ये क्लीनिंग में थोड़ा सा कलरफुल अच्छा लगता है, लोगों को पसंद आता है, इसलिए इस बार मैंने क्लीनिंग के लिए कुछ कलर मंगवाए हैं। वरना मैं पसंद तो वाइट ही करती हूँ खाली, लेकिन क्लीनिंग के पर्पज़ से मैंने ये सारा आइटम मंगाया है। तो देख सकते हैं गाइज, ये मेरा पार्सल है।